video we'll be covering the important questions from inorganic chemistry, which covers four important chapters: metallurgy, followed by P block elements, T and F block elements, and coordination compounds. Now, I'll just discuss important questions and topics to be covered from each chapter. Metallurgy mein, the first part is related with the minerals ka formulas and the ore used for extraction of a particular metal. ठीक है, तो वो formulas बहुत बार as an MCQ पूछा जाता है. Don't miss out on that table. It's very important. उसके बाद there are methods of concentration of ore. उसमें से सबसे important है froth flotation process, which is used for sulfides. Froth flotation process. Within that only leaching is very very important. Usme do process hai. One is Beer's process and other is Hall's process. And usi bhi hydrometallurgy ka silver and gold ke extraction ke related concept hai. So overall froth flotation process and leaching are two very important parts which are to be covered. Then in metallurgy, the distinguishing point between roasting and calcination. So distinguish of roasting and calcination बहुत ही favorite रहा है, काफी बार पूछा हुआ है, so ये भी काफी important है. उसके बाद pyrometallurgy के related definitions. एक तो pyrometallurgy का definition, इसके अंदर smelting, flux, gang. ये तीन definitions include हो जाते हैं, smelting, flux और gang. So ये तीन definitions pyrometallurgy. साथ में hydrometallurgy जो मैंने already leaching के case में cover कर दिया है, वो ही important है. उसके बाद the sixth part is about refining. Now refining में बहुत सारे processes हैं, but सबसे important process जो बहुत बार boards में पूछा गया है वो है zone refining और उसके अलावा vapor phase refining, जिसमें दो named processes हैं, Mohn's process और Van Arkel method. Mohn's process और Van Arkel method, ये दोनों refining processes के under जो topics है वो काफी important है. बाकी as of now अगर आपने नहीं पढ़ा है तो you can leave, but these two processes should be done. Zone refining and vapor phase refining. इसमें दो process है, as I said, Mohn's process, ये काफी बार MCQ में भी पूछा गया है, and दूसरा है Van Arkel process. ये काफी important processes है. ठीक है, now after covering all these things, there are four major extraction processes जो अपने syllabus में है. उसमें से extraction of iron is very important, जिसके related blast furnace का diagram भी पूछा जा सकता है. There can be a question related to neat label diagram of blast furnace to be drawn. Iron के अलावा there is aluminium extraction, which is very important, जिसमें again दो main processes है for the overall extraction. एक तो Beer's process है, दूसरा है Hall Herold's process for the extraction, electrolytic extraction, and Hoop's electrolytic process. तो वो पूरा भी आ सकता है as a 4-mark theory question, या फिर part by part 1-mark या 2-mark में भी आ सकता है. तो overall iron and aluminium extraction is very important. Copper भी है उसमें और zinc भी है, but I feel that iron and aluminium is very very important to be done from metallurgy. Now coming to P block element. P block element नाम सुनके ही डर जाते हैं, because there are lot many reactions which are to be done in this particular chapter. But if you study this chapter wisely, as I have discussed in the class, ये P block element इतना difficult नहीं है. मैं जो topics बताऊंगा आपको, वो सारे groups के लिए parallelly करो. You don't do group by group, you do the entire chapter together parallelly. जैसे starting with the first one, P block elements में periodic properties. Now, boards mein, there have been 4-mark questions which are asked related to periodic properties. Jaise, explain the periodic properties with respect to group 15. And there might be 3 to 4 properties given, jiska trend aapko explain karna rahega for that group. Jaise, ionization enthalpy, electronegativity, and let's say atomic and ionic radii.
तो उसके ऊपर ट्रेंड को डिस्क्राइब करना है. सो द मोमेंट यू टॉक अबाउट पीरियोडिक प्रॉपर्टीज, इफ यू हैव पीरियोडिक टेबल का कॉन्सेप्ट विद द ट्रेंड्स एंड एक्सेप्शन इज क्लियर, दिस इज नॉट अ टॉपिक विच इज वेरी डिफिकल्ट टू बी डन. सो ओवरऑल पीरियोडिक प्रॉपर्टीज जब आप कवर करते हो तो यू डोंट कवर ओनली ग्रुप 15, यू कवर फॉर ग्रुप 15, उसके बाद 16, उसके बाद 17 और उसके बाद 18. तो आपने क्या किया, एक पूरा चैप्टर का ग्रुप वाला पीरियोडिक प्रॉपर्टीज के रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट है, टॉपिक है, वो कंप्लीट कर दिया. ठीक है, आफ्टर द पीरियोडिक प्रॉपर्टीज देयर कम्स अ वेरी वेरी फेमस एंड फेवरेट क्वेश्चन फ्रॉम बोर्ड्स, एनिमलस बिहेवियर. सो ग्रुप टू वाले एलिमेंट्स जनरली बिहेव डिफरेंटली फ्रॉम अदर एलिमेंट्स ऑफ द सेम ग्रुप. सो एनिमलस बिहेवियर ग्रुप 15 में नाइट्रोजन का है, 16 में ऑक्सीजन का है, 17 में फ्लोरीन का है, 18 में एज सच कुछ नहीं है बिकॉज दिस एंटायर इज इनर्ट गैस फैमिली. तो यहाँ पे एनिमलस बिहेवियर 3 का कवर हो जाता है, नाइट्रोजन का, ऑक्सीजन का और फ्लोरीन का, विच आर ऑल्सो द 3 मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स, फर्स्ट फ्लोरीन, फिर ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, ये 3 कवर हो जाना चाहिए. ठीक है, उसके बाद व्हेन यू स्टार्ट विद द स्टडीइंग ऑफ केमिकल रिएक्शंस, तो रिएक्शंस एक्चुअली बहुत सारे हैं, आई एग्री टू इट, बट डूइंग द रिएक्शंस वाइजली विल बी इजियर. जैसे ग्रुप 15 में नाइट्रोजन की रिलेटेड रिएक्शंस, प्रिपेरेशंस एंड प्रॉपर्टीज, सो व्हेन आई से रिएक्शंस, प्रिपेरेशन मेथड्स और प्रॉपर्टीज को एक साथ कर लेना है. नाइट्रोजन के अलावा वी हैव नाइट्रिक एसिड HNO3 एंड अमोनिया, ये 3 कंपाउंड्स हैं जो कवर करेंगे, नाइट्रोजन, HNO3 एंड अमोनिया. ठीक है, HNO3 में एक नेम्ड प्रोसेस है इसके प्रिपेरेशन का, विच इज ऑस्टुअल्स प्रोसेस. NH3 में नेम्ड प्रिपेरेशन है विच इज फेमसली हिबर्स प्रोसेस, जिसका एक फ्लो डायग्राम भी आ सकता है, इंपॉर्टेंट. ठीक है ना, उसके बाद कमिंग टू ग्रुप नंबर 16, ऑक्सीजन फैमिली के रिलेटेड O2 की प्रिपेरेशंस आपको देखेंगे, उसके अलावा ओजोन है और सल्फर के लिए रिलेटेड सल्फ्यूरिक एसिड H2SO4 एंड सल्फर डाइऑक्साइड, ये 4 कंपाउंड्स हैं. नाउ सल्फ्यूरिक एसिड की अगर बात करूं तो उसमें एक नेम्ड प्रोसेस है, कॉन्टेक्ट प्रोसेस, एंड लेस इंपॉर्टेंट लेड चैम्बर प्रोसेस भी है, बट कॉन्टेक्ट प्रोसेस के रिलेटेड फ्लो चार्ट डायग्राम इंपॉर्टेंट है, डोंट फॉरगेट. SO2 में अपार्ट फ्रॉम द प्रिपेरेशन एंड रिएक्शन इसका स्ट्रक्चर बहुत बार पूछा गया है, SO2 का स्ट्रक्चर जिसमें पी पाई डी पाई का कॉन्सेप्ट आ जाता है, इसलिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहा है and many times it is asked. So you might have gone through the prelim papers, I have included SO2 ka structure in 1 or 2 prelim papers because it was a very important concept from the P block. ठीक है, उसके बाद ग्रुप 17 पे जब आते हैं तो 17 में फ्लोरीन F2 के रिलेटेड प्रिपेरेशन मेथड्स आपको देखेंगे, उसके अलावा एक ही इंपॉर्टेंट कंपाउंड है उसमें HF. सो ओवरऑल ग्रुप 17 इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बिकॉज 15-16 के रिएक्शंस ही इतने ज्यादा है कि उसमें से पूछने के लिए दे हैव लॉट ऑफ ऑप्शंस. सो वी माइट नॉट बी गोइंग फॉर मोस्टली फ्लोरीन HF या इवन क्लोरीन रिलेटेड रिएक्शंस. ठीक है, उसके बाद ग्रुप 18 में, वैसे तो ये इनर गैसेस का फैमिली है बट फिर भी इसमें एक रिएक्शन है, बार्टलेट रिएक्शन, वो आप कर लेना, बार्टलेट रिएक्शन जो ज़ेनॉन के रिलेटेड था, डोंट मिस आउट ऑन दैट. रिएक्शंस के अलावा सो आपने क्या किया, आपने इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स को उठाया, उनके रिएक्शंस को याद रख लिया. तो जब रिएक्शंस बोला मतलब प्रिपेरेशन मेथड्स है, प्रॉपर्टीज है. ठीक है, तो जो जो आपने किए हुए हैं उसको वापस एक बार प्रैक्टिस कर लो. फर्स्ट राइट द रॉ रिएक्शन एंड देन ट्राई टू बैलेंस इट बाय द रिडॉक्स मेथड जो मैंने आपको डिस्कस करके बताया हुआ है. ठीक है, उसके अलावा सबसे फेवरेट टॉपिक अगर पी ब्लॉक एलिमेंट्स में है तो वो है ऑक्सी एसिड्स का. थर्ड पीरियड के जो एलिमेंट्स है तीनों ग्रुप के 15, 16, 17, उनके ऑक्सी एसिड्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. जैसे ऑक्सी एसिड ऑफ ग्रुप नंबर 15 में फॉस्फरस का, बहुत सारे ऑक्सी एसिड है लेकिन अगर एक फ्लो देखोगे तो सारे स्ट्रक्चर्स को बनाने का एक ट्रिक मैंने बताया था, विच इज ऑल्सो देयर ऑन यूट्यूब, यू कैन सी इट. सो ऑक्सी एसिड्स ऑफ फॉस्फोरस में हाइपोफॉस्फोरस एसिड, एक
ट्रिक था जो फ्लो के साथ सीक्वेंस के साथ याद रखना है, फॉस्फोरस एसिड या ऑर्थोफॉस्फोरस एसिड, फिर ऑर्थोफॉस्फोरिक एसिड, फिर आता है पाइरोफॉस्फोरस, पाइरोफॉस्फोरिक, और उनके बीच में आता है हाइपोफॉस्फोरिक। तो दिस इज हाउ यू शुड बी एबल टू रिमेम्बर। एंड लास्ट में एक था मेटाफॉस्फोरिक एसिड, जो पॉलीमर के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, तो पॉली मेटाफॉस्फोरिक एसिड। ऑक्सी एसिड के अलावा इसी में ग्रुप 15 में ना ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन है, ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन, वो एक बार गो थ्रू कर लेना, उसकी कुछ इंपॉर्टेंट समरी है जो मैंने दी हुई है, विच विल बी इंपॉर्टेंट फॉर दी एमसीक्यू पर्पस, सो वो एक बार अच्छे से गो थ्रू कर लेना। समरी ऑफ ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन, N2O5, N2O4, N2O3, NO, N2O, पांच ऑक्साइड्स और उसका समरी, स्ट्रक्चर ना करो चलेगा, समरी मैंने जो दिया है वो कर लेना है। ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन डोंट फॉरगेट। ऑक्सीएसिड्स ऑफ फास्फोरस की बात है सल्फर, सल्फर के ऑक्सीएसिड को दो कैटेगरी में डिवाइड किया था, मोनो और डाई, और मोनो का फॉर्मूला H2SON था, डाई का H2S2ON था। H2SON में N का रेंज था 2 to 5 और H2S2ON में N का रेंज है 2 to 8, तो टोटल 11 ऑक्सी एसिड्स हैं। अगेन उनके स्ट्रक्चर, ऑक्सीडेशन स्टेट, वो सब मैंने डिस्कस किए हैं, वो करने हैं, डू नॉट फॉरगेट दैट। उसके बाद क्लोरीन के 4 ऑक्सी एसिड्स हैं जो इंपॉर्टेंट है, हाइपोक्लोरस, क्लोरस, क्लोरिक एंड परक्लोरिक, मतलब लोअर से हायर में जाते हैं, तो हाइपो चेंजेस टू पर एंड द हायर वंस आर एक एसिड, द लोअर वंस आर अस एसिड। तो वो कॉन्सेप्ट के साथ ये ऑक्सी एसिड्स काफी सिंपल पार्ट है, लेकिन इनके स्ट्रक्चर्स बहुत बार पूछे हुए हैं, दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, शुड नॉट बी स्किप्ड। ये नेटवर्क एलिमेंट्स, फर्स्ट वन डी ब्लॉक एलिमेंट्स में डेफिनेशन आप कवर कर सकते हो, डी ब्लॉक एलिमेंट्स और एफ ब्लॉक एलिमेंट्स क्या है, और डेफिनेशन के साथ फोर्थ पीरियड में जो फर्स्ट ट्रांजिशन सीरीज है स्कैंडियम टू जिंक, उनकी पीरियोडिक प्रॉपर्टीज जो है वो इंपॉर्टेंट है। पीरियोडिक प्रॉपर्टीज में भी क्या क्या आप कवर कर सकते हो, फर्स्ट यू कैन कवर द मेटेलिक कैरेक्टर का ट्रेंड, वेरी इंपॉर्टेंट मेटेलिक कैरेक्टर, दूसरा आयोनाइजेशन पोटेंशियल, और तीसरा एटॉमिक आयोनिक रेडाई, एटलीस्ट ये तीन प्रॉपर्टीज को अच्छे से कर लेना है। उसके बाद सीधा आते हैं ऑक्सो अनायंस के ऊपर, तो डी ब्लॉक में पूरे चैप्टर में दो ऑक्सो अनायंस हैं, फर्स्ट है पोटेशियम डाइक्रोमेट K2Cr2O7, उसमें दो चीज है, एक तो उसका प्रिपरेशन मेथड है फ्रॉम दी क्रोमाइट ओर FeCr2O4, वो काफी बार आया हुआ है एंड इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके अलावा उसके ऑक्सीडेशन के रिएक्शंस हैं, तो ऑक्सीडेशन के रिएक्शंस के लिए आई गिवन यू अ ट्रिक, फर्स्ट राइट दी पैरेंट रिएक्शन, फिर छोटू रिएक्शन विच इज द ऑक्सीडेशन रिएक्शन फॉर दैट पर्टिकुलर स्पीशीज, एंड देन पैरेंट एंड छोटू को ऐड करोगे तो नेट रिएक्शन, जो ट्रिक दिया है वो फॉलो करना है पोटेशियम डाइक्रोमेट के लिए, ठीक है। अब कमिंग टू KMnO4 पोटेशियम परमैंगनेट, इसमें भी वापस दो पार्ट है, पहले आपको प्रिपरेशन मेथड मिलेगा, प्रिपरेशन फ्रॉम द पाइरोल्यूसाइड ओर दैट इज MnO2, और उसके कुछ रिएक्शंस हैं, ठीक है, एंड उसके अलावा यूजेस जो है वो कर लो, बिकॉज इनमें से यूजेस आने के चांसेस ज्यादा है, तो एटलीस्ट 4 यूजेस यू कैन रिमेंबर फॉर पोटेशियम डाइक्रोमेट एंड पोटेशियम परमैंगनेट। That's it. That covers the D block elements. अब conceptually एक point important है कि potassium dichromate और permanganate, though they don't have any d electron, still they are colored. और वो color का reason है charge transfer spectra. Charge transfer spectra. तो वो एक concept color के related है जो आप करके जाओ, important है, can come as an MCQ or maybe as a one mark question जो new pattern के हिसाब से है, ठीक है। अब उसके अलावा इफ यू टॉक अबाउट द एफ ब्लॉक एलिमेंट्स, एफ ब्लॉक में आई सजेस्ट ओनली 2 थिंग्स विच नीड्स टू बी डन, वन इज लेंथनाइड कॉन्ट्रेक्शन एंड दूसरा है द डिस्टिंग्विश बिटवीन लेंथनाइड्स एंड एक्टिनाइड्स। तो इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी कवर हो जाते हैं जो आपके एमसीक्यू के लिए भी इंपॉर्टेंट है।
जैसे लैंथेनाइड्स में एक ही एलिमेंट रेडियो एक्टिव है, प्रोमेथियम, पीएम इज रेडियो एक्टिव, एक्टिनाइड्स में सारे ही रेडियो एक्टिव है. तो एक एमसीक्यू आ सकता है, विच एलिमेंट फ्रॉम लैंथेनाइड्स इज रेडियो एक्टिव, इट इज प्रोमेथियम एंड द सिंबल इज पीएम. सो लाइकवाइज एक वाइज स्टडी वुड गिव यू आइडिया अबाउट ऑल द टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस रिलेटेड टू दैट टॉपिक. टॉपिक को अच्छे से कर लो, क्वेश्चंस हो जाएंगे बैलेंस. कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स, नाउ कोऑर्डिनेशन में मोस्टली स्टार्टिंग से अगर देखोगे तो वर्नर्स थ्योरी, वर्नर्स थ्योरी के कॉन्सेप्ट्स के थ्रू ही आप नॉमेनक्लेचर ऑफ कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स को देख सकते हो. इनफैक्ट अब तक का ट्रेंड रहा है कि सबसे ज्यादा क्वेश्चन नॉमेनक्लेचर के ऊपर आए हैं. हाउ डू वी नेम द ऑर्गन, सॉरी हाउ डू वी नेम द कोऑर्डिनेशन कंपाउंड. और इसी नॉमेनक्लेचर और वर्नर्स थ्योरी के साथ साथ वो डेफिनेशंस है रिलेटेड टू डेंटिसिटी, लिगेंड, व्हाट इज द सेंट्रल मेटल आयन एंड ऑल दैट स्टफ. सो वंस यू नो कि कोऑर्डिनेशन कंपाउंड कैसे नेम करना है, तो आपने एक्चुअली एक तरह से लिगेंड्स, लिगेंड्स के टाइप, एग्जांपल सब कवर कर लिए होंगे. बाइडेंटेड लिगेंड कौन से हैं, मोनोडेंटेड कौन से हैं, हेक्साडेंटेड का एक ही एग्जांपल है EDTA, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट विद द चार्ज ऑफ -4. सो ऑल दैट स्टफ यू शुड कवर एज यू डू द नॉमेनक्लेचर पार्ट. उसके बाद तीसरे कैटेगरी में कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स में आइसोमेरिज्म इतना नहीं पूछा गया है, बट स्टिल आई फील दैट दिस माइंड बी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर दिस पर्टिकुलर एग्जामिनेशन, बिकॉज अब तक ये इतना ज्यादा टच नहीं किया गया है, बट दिस इज एन इंपॉर्टेंट क्रूशियल पार्ट. आइसोमेरिज्म में दो पार्ट था, एक स्ट्रक्चरल, उसके अंदर भी चार टाइप्स है, और दूसरा है स्टीरियो, जिसमें दो टाइप्स है, ज्योमेट्रिकल और ऑप्टिकल. तो अगर आप एक समरी के थ्रू देखोगे तो जस्ट इट इज सिंपल पार्ट ऑफ आइसोमेरिज्म ऑफ कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स, स्ट्रक्चरल वर्सेस स्टीरियो, एंड द टाइप्स विद द एग्जांपल्स आर टू बी रिमेंबर्ड. नेक्स्ट में वैलेंस बॉन्ड थ्योरी यानी VBD फॉर कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट है NiCO4 का एक्सप्लेनेशन. NiCO4 कार्बोनाइल कॉम्प्लेक्स ऑफ निकल, तो एटलीस्ट ये एक तो करना ही है. अगर आपने बाकी किए हैं तो NiCN4 2- इज द सेकेंड कॉम्प्लेक्स विच इज इंपॉर्टेंट. फिर आता है NiCl4 2-, फर्क क्या है इसमें, ये स्ट्रॉन्ग फील्ड, ये स्ट्रॉन्ग फील्ड और ये वीक फील्ड लिगेंड है. सो द मैग्नेटिक प्रॉपर्टी एंड द हाइब्रिडाइजेशन चेंजेस विद रिस्पेक्ट टू द टाइप ऑफ द लिगेंड. तो आपने कॉन्सेप्ट भी साथ में कर लिया है. उसके बाद यहाँ पे COF6-3- का भी एक एग्जाम्पल था जो ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स के रिलेटेड है. ठीक है, तो इसमें सबसे फेवरेट इंपॉर्टेंट मेरे हिसाब से NiCO4. ठीक है, और काफी बार इनके बीच में डिफ्रेंशिएशन आता है कि वाई दिस विल बी डायमैग्नेटिक एंड वाई दिस इज पैरामैग्नेटिक, या वाई दिस इज अ लो स्पिन कॉम्प्लेक्स, वाई दिस इज अ हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स. सो एज यू गो थ्रू द थियोरी वंस अगेन यू आर अंडरस्टैंडिंग द कॉन्सेप्ट. सो यू आर कवरिंग द MCQ रिलेटेड क्वेश्चन, यू आर कवरिंग 1 mark रिलेटेड क्वेश्चन. MCQ और 1 mark मोस्टली कॉन्सेप्चुअल बेस्ड होगा. अगर आपके कॉन्सेप्ट इनमें से स्ट्रांग है तो आप 1 mark और MCQ के जो 10 और 8 मार्क्स 18 मार्क्स कवर करते हैं वो आराम से स्कोर कर सकते हो. एंड 2 mark 3 mark और जो लेंथी क्वेश्चंस है या 4 mark क्वेश्चंस है उसमें एज इट इज देर आर मेनी ऑप्शंस, जिसमें से आपने अगर कुछ टॉपिक्स ना भी कवर किए होंगे तो भी आप पूरा पेपर अटेम्प्ट कर सकते हो, एंड यू कैन इजिली स्कोर 60+ इन बोर्ड्स आउट ऑफ 70 एंड 30 जो प्रैक्टिकल्स में है. तो 90+ जाना कोई बड़ी बात नहीं है इफ यू आर प्रिपेरिंग इट वाइजली एंड स्मार्टली. ठीक है, VBT के अलावा आगे की तरफ कार्बोनिल कॉम्प्लेक्सेस के ऊपर जो कॉन्सेप्ट है वो काफी इंपॉर्टेंट है, सिनर्जिक इफेक्ट कार्बोनिल कॉम्प्लेक्सेस. तो ये अब तक पूछा नहीं है लेकिन देयर इज अ हाई पॉसिबिलिटी ऑफ दिस टॉपिक माइट बी आस्क्ड फ्रॉम दिस पर्टिकुलर ईयर. मेटलर्जी में एक और पार्ट इंपॉर्टेंट है, एलिंगन डायग्राम. सो काफी सालों से इसको टच नहीं किया गया था लेकिन एलिंगन डायग्राम 2-3 साल से कंटिन्यूसली या तो उसके फीचर्स या रिड्यूसिंग एजेंट कैसे सिलेक्ट करते हैं
या कौन सा रिड्यूसिंग एजेंट किसके लिए अप्लाई करते हैं, उस टाइप के क्वेश्चंस एलिंगम डायग्राम से रिलेटेड आए हैं। सो इसका ग्राफ एज सच आप नहीं करोगे चलेगा, बट कॉन्सेप्चुअली इसके सलाइन फीचर्स क्या है, द यूजेस और एप्लीकेशंस ऑफ एलिंगम डायग्राम आर वेरी इंपॉर्टेंट। सो दिस इज द पार्ट विच शुडंट बी स्किप्ड, एलिंगम डायग्राम फ्रॉम मेटलर्जी वेरी इंपॉर्टेंट। कार्बोनिल कॉम्प्लेक्सेस के बाद लास्ट पार्ट में है यूजेस। सो बहुत सारे यूजेस है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में, इसमें एक डेफिनेटली आप एक्सपेक्ट कर सकते हो वन मार्क क्वेश्चन में या फिर एमसीक्यू में कि कौन सा कॉम्प्लेक्स कहां पर यूज होता है या फिर किसके रिलेटेड यूज होता है। सो दैट यूजेस का पार्ट जस्ट स्कैन कर लो, एक बार गो थ्रू कर लो, अगर एक बार गो थ्रू किया रहेगा तो स्ट्राइक होना आसान होगा। सो दैट कवर्स योर इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। थैंक यू।